खुदावंद यीशु में सभी की सलामती हो। प्रेज द लॉर्ड। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नरक के बारे में। नरक की आवाज़ जो है आज भी हमें सुनाई देती है। अगर आप जो है रूस के अंदर जिन्होंने खोज की, हज़ारों फुट खोद कर जो उन्होंने जो पाया वह नरक की आवाज़ आज आप लोगों को सुनाने वाला हूँ जो है वीडियो के माध्यम से। और मैं बताना चाहता हूँ कि जो व्यक्ति परमेश्वर के दंड से बचना चाहते हैं, परमेश्वर के हाथों से बचना चाहते हैं कि वो दंड ना पाए, तो आज मैं आपको वचन सुनाकर बताता हूँ कि जो व्यक्ति परमेश्वर के खिलाफ कार्य करता है, जो परमेश्वर का कार्य नहीं करता, आज लालच में डूबा है और व्यभिचार में डूबा है, नशों में डूबा है, चोरी चकारी इन चीज़ों में डूबे हैं, जो परमेश्वर के वचन को नहीं मानते, परमेश्वर के वचन में नहीं चलते, बहुत सारे पाप करते हैं। आज वो कहाँ हैं, ये आपको मैं बाइबल के माध्यम से बताना चाहता हूँ। तो चलिए आज इसी वचन पर गौर करेंगे। मेरे साथ निकाल सकते हैं दूसरा पतरस उसका 2 अध्याय उसकी 4 आयत क्या कहती है। जिस प्रकार से हम बात करना चाहते हैं कि बाइबल के माध्यम से आपने देखा होगा कि बहुत सारे स्वर्गदूतों ने जब परमेश्वर के साथ रहते थे, जिसे हम अभी इब्लिस बोलते हैं, लूसीफर बोलते हैं, वह उनके साथ थे। जितने भी स्वर्गदूतों ने पाप किया, आज वो स्वर्गदूत कहाँ हैं, ये बाइबल हमें बताती है। दूसरा पतरस उसका 2 अध्याय में बाइबल क्या कहते हैं 4 आयत के अंदर, क्योंकि जब परमेश्वर ने उन स्वर्गदूतों को जिन्होंने पाप किया नहीं छोड़ा, पर नरक में भेजकर अंधेरे कुंड में डाल दिया, ताकि न्याय के दिन तक बंदी रहे। अब बहुत से लोगों का विचार है कि जितने भी स्वर्गदूत थे, पाप करने वाले थे, वह कहाँ है? वह सब नरक में हैं। जब तक परमेश्वर का न्याय का सिंहासन जो है नहीं लगता, तब तक जो है वो नरक में रहेंगे। आज हम देखते हैं बहुत सारे जो लोग हैं वो नरक के भागी हो रहे हैं। चाहे हम कोई भी ऐसा काम करें जिससे कि परमेश्वर खुश ना हो, तो उसे हम छोड़ सकते हैं। पर हमें करना क्या होगा? वचन के अनुसार चलना होगा, वचन के अनुसार बातें करनी होगी। ज़्यादा ना लालच करते हुए हमें परमेश्वर के नज़दीक जाना होगा। मेरे प्रियो भाई बहनों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जिस प्रकार से परमेश्वर ने भी हमें जो बचाने के लिए हर प्रयास किया, उसने कोड़े खाए, उसके मुंह पर थूका गया और उसने जो है क्रूस पर हमारे लिए जान दी। वो इसलिए नहीं दी कि ताकि आप प्रतिदिन पाप करें और पाप में रहकर जिंदगी व्यतीत करें, जीवन को व्यतीत करें, परंतु इसलिए कि आप नरक के भागी ना हो और परमेश्वर के साथ हमेशा हमेशा के लिए जीवित रहें। परमेश्वर आपसे यही जो है कहना चाहता है। अब कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि जो आपको बचा सके, केवल यीशु मसीह एक रास्ता है, मार्ग सत्य जीवन यीशु मसीह है, और उसके द्वारा ही हम जो है स्वर्ग में जा सकते हैं। और नरक की अगर हम बात करें, तो जब प्रभु का आगमन होगा तो वो लोग उठा लिए जाएंगे जो पवित्र होंगे और जो परमेश्वर की इच्छा पर चलते होंगे। चलिए हम एक आयत और पढ़ते हैं, दूसरा पतरस उसका 3 अध्याय, अगर हम पढ़ते हैं 10 आयत से, परंतु प्रभु का दिन चोर के समान आ जाएगा। उस दिन आकाश बड़ी हड़हड़ाहट के शब्द से जाता रहेगा और तत्व बहुत ही तप्त होकर पिघल जाएंगे, पृथ्वी और उस पर के काम जल जाएंगे। 11 आयत में कहता है, जबकि ये सब वस्तुएं इस रीति से पिघलने वाली है तो तुम्हें पवित्र चाल चलन और भक्ति में कैसे मनुष्य होना चाहिए और परमेश्वर के उस दिन की बाट किस रीति से जो होना चाहिए और उसके जल्द आने के लिए कैसा यत्न करना चाहिए, जिसके कारण आकाश आग से पिघल जाएंगे और आकाश के गण बहुत ही तप्त होकर गल जाएंगे।
पर उसकी प्रतिज्ञा के अनुसार हम एक नए आकाश और नई पृथ्वी की आस देखते हैं जिनमें धार्मिकता वास करेगी। यानी परमेश्वर का जो शब्द है वो सुनते ही प्रभु का आगमन ऐसा होगा कि चोर के समान होगा, जब परमेश्वर आएंगे और हड़बड़ाहट के शब्द के साथ जो है वह तो सब पिघल जाएंगे। अब प्रभु का आगमन जो है वो कैसे होगा इसके बारे में जो है हम नहीं जानते, और ना ही जो है प्रभु को जानते हैं कि किस प्रकार से वो कब दिन आएगा। लेकिन आपको बताना चाहता हूँ कि जिस प्रकार से बाइबल में बताया गया है, अगर आप नरक से बचना चाहते हैं तो हमें करना क्या होगा, केवल और केवल अपने रास्ते को सीधा करना होगा, जैसा हमारा परमेश्वर कहता है, जैसा हमारा परमेश्वर यीशु मसीह कहता है। हमें अपने आप को परमेश्वर के वचन के अनुसार पवित्र बनाना होगा और उसके रास्तों को जो है चलना होगा, उसके रास्तों पर उसके वचनों को मानना होगा। जब तक हम ये नहीं करेंगे तब तक हम परमेश्वर के राज्य के वारिस नहीं होंगे। आज हम देखते हैं संसार के अंदर जो है बहुत जगह जो है भूकंप, अकाल और बहुत सारे युद्ध के जो परिणाम हमें मिल रहे हैं, उसी प्रकार मैं आपको बता रहा हूं कि ये अंतिम दिनों की निशानी है। अगर आज आपके पास मौका है तो आज ही आप परमेश्वर के पास आए और अपनी गुनाह गलतियों को मानकर परमेश्वर के नज़दीक आकर छोड़कर पवित्र चर्च के अंदर जाइए, बाइबल आधारित चर्च में जाइए, जहां परमेश्वर का ज्ञान मिलता है, जहां परमेश्वर की इच्छा के अनुसार जो है आपको चलना होगा। वहां उस चर्च में जाकर के आप परमेश्वर का कार्य कर सकते हैं। दोस्तों, हम अक्सर देखते हैं हम अपनी ज़रूरतों के लिए इतने अंधे हो जाते हैं, इतने पागल हो जाते हैं कि हम परमेश्वर का कार्य करने में जो है बड़ा ही जो है हम जोखिम उठाते हैं, ना कि हम उस कार्य को करके हम अपनी ज़रूरतों के लिए कार्य करते हैं। तो आज आपको मैं बताना चाहता हूँ कि जो लोग परमेश्वर का कार्य करना जानते हैं परंतु अच्छे तरीके से कर नहीं रहे, हाय उस पर परमेश्वर का वचन कहता है, अगर आप परमेश्वर के वचन में जो है चलना चाहते हैं तो आज ही परमेश्वर के पास आए और उस आवाज को सुने जिसने अलग अलग देशों के लोगों ने जो है रिकॉर्ड किया है। ये सत्य है, ना कि झूठ है। और बहुत से लोग इस पर हंसी मजाक भी कर लेंगे, हंसी मजाक भी उड़ा लेंगे, लेकिन ये जो है जो लोग ऐसा करेंगे उनके लिए ये जो है ठट्ठों में उड़ाने वाली बात होगी। लेकिन जो लोग परमेश्वर को जो है गहराई से समझते हैं, जो लोग परमेश्वर के वचनों को गहराई से जो पढ़ते हैं, उनको समझकर परमेश्वर में चलते हैं, उन लोगों के लिए बड़ा ही भयानक दिन है ये। क्योंकि जो लोग परमेश्वर की आवाज़ को सुनते हैं वो इस आवाज़ को सुनकर परमेश्वर के जो है बनाए हुए रास्ते पर, परमेश्वर के बताए हुए रास्ते पर पवित्रताई से चलेंगे और परमेश्वर का नाम धन्य कहेंगे। क्योंकि जो लोग परमेश्वर की आवाज़ को सुनते हैं, परमेश्वर की बातों को मानते हैं, आज ये नरक की बातें जो हैं उन लोगों को मैं बता रहा हूँ। अगर आज आप इन बातों को समझ रहे हैं और समझते हुए अगर आपके जीवन में थोड़ा सा भी बदलाव आया तो आज ही परमेश्वर के पास आए, वरना जो स्वर्गदूतों ने पाप किया वो आज नरक में है। वो नरक में इसीलिए है कि जिस दिन परमेश्वर का न्याय का सिंहासन लगेगा वो उसके सामने न्याय के लिए वो जो है वहाँ उपस्थित किए जाएंगे ताकि उनका जो है न्याय हो। और वो ही नहीं, वो लोग भी होंगे जो यीशु मसीह से पहले जिन्होंने पाप किया और जो यीशु मसीह के बाद जिन्होंने पाप किया, जो आज कर रहे हैं, वो लोग भी परमेश्वर के सिंहासन के सामने उपस्थित होंगे और उनका न्याय होगा। वो हमेशा हमेशा के लिए जो वहाँ जो है उनके ऊपर आग जो है चढ़ेगी
और उतरेगी, वो हमेशा हमेशा के लिए उनके ऊपर धुआं जलता रहेगा और वो कभी ना बुझेगा। वो पीड़ा हमेशा के लिए होगी। इसलिए अगर आप उससे बचना चाहते हैं तो आज ही परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करें और परमेश्वर के नज़दीक आए। और इस आवाज़ को मैं फिर से बताना चाहता हूँ, सुनकर जो है अपने जीवन में जो है आप बदलिए, नहीं तो हो सकता है आपकी आवाज़ भी इनमें से एक हो सकती है। तो इन्हीं शब्दों के साथ सबको जय मसीह की। प्रेज द लॉर्ड।